शाहजहांपुर के पोया तहसील में समाधान दिवस के दौरान एक सब इंस्पेक्टर टेबल पर सर रखकर खर्राटे मारते हुए नजर आए। खास बात यह रही कि हाल में फरियादियों की फरियाद सुनने के लिए पुलिस प्रशासन के आला अफसर बैठे रहे और दरोगा जी खर्राटे मारते नजर आए। इस दौरान किसी ने उनका वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। दरोगा का नाम गौरव कुमार बताया जा रहा है, जो कि निगोही थाने में तैनात हैं। गौरव कुमार ट्रेनिंग दरोगा बताए जा रहे हैं। अब सवाल ये उठता है कि ट्रेनिंग के दौरान अगर ये हाल है तो आगे क्या होगा।